बहुत लोगों को रात के सोते समय खर्राटे आते हैं और खर्राटे के कारण इतने परेशान होते हैं। पति के लिए पत्नी परेशान, पत्नी के लिए पति परेशान, ऐसा होता है। और खर्राटे क्यों आते हैं? एक तो कफ बढ़ने के कारण से होता है, ज़्यादा कफ बढ़ता है, मोटापा बढ़ने के कारण से होता है। तो खर्राटे आते हैं तो पत्नी भी सो नहीं पाती हैं। और ज़्यादातर जेंट्स लोगों को ज़्यादातर होता है, लेडीज़ को भी होता है, जेंट्स को भी होता है। और खर्राटे कितनी भी आ रही हो तो क्या करें जो उसका समाधान हमें मिले। एक बहुत अचूक उपाय बता रहा हूँ, बहुत जल्द आपके खर्राटे ठीक हो जाएंगे। कितने भी खर्राटे आ रहे हो, कपालभाति प्राणायाम, भस्त्रिका कपालभाति और उज्जयी प्राणायाम करना। भस्त्रिका जैसे लंबा श्वास ले रहे हैं, लंबा श्वास को छोड़ रहे हैं, यही करना। फिर कपालभाति करना, कपालभाति जरूरी है, ऐसे कपालभाति करना। और उज्जयी प्राणायाम करना। उज्जयी से खर्राटे कितने भी पुराना खर्राटे हो बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे। ऐसे गले को टाइट करके लंबा श्वास को लेना है, लेने के बाद थोड़ी देर होल्ड करके रखना है श्वास को, ऐसे गले टेढ़ा करके। थोड़ी देर के बाद नासिका के राइट स्वर को बंद करके लेफ्ट में श्वास को छोड़ना है। ऐसे गले में आवाज होना चाहिए, ऐसे ऐसे। फिर थोड़ी देर रुक लीजिए, फिर नासिका के राइट स्वर को बंद करके लेफ्ट में श्वास को छोड़ना है। ये बहुत ज़रूरी है। ये कम से कम 21 बार करें। थायराइड भी अच्छा होगा, टॉन्सिल भी अच्छा होगा और खर्राटे भी बंद हो जाएंगे। और जिनका खर्राटे बहुत ज़्यादा हो तो जीरा लें, जीरा 1 चम्मच और सौंफ 1 चम्मच, थोड़ा सा हल्दी उसमें दें, आधा चम्मच कम से कम। और उसको 1 लीटर पानी में उबालें, खूब उबालें। उबलते उबलते जैसे आधा लीटर बच जाए, थोड़ा सा सांधा नमक डाल के गरारा करें। थोड़ा हल्का गर्म रहेगा और गरारा करें। निश्चित रूप से आपके खर्राटे बंद हो जाएंगे। और रात को सोते समय अपने नासिका के दोनों स्वर में अणु तेल डालें, नहीं तो बादाम रोगन तेल डालें, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तो निश्चित रूप से आपके खर्राटे बंद हो जाएंगे। बहुत पुराना खर्राटे भी हो बहुत जल्द बंद हो जाएंगे। यही करना, प्राणायाम का अभ्यास करना, उज्जयी प्राणायाम करना। खर्राटे क्यों होता है कि अपना श्वसन तंत्र कमजोर होता है तभी खर्राटे होते हैं। इसीलिए भस्त्रिका कपालभाति अनुलोम विलोम तो बहुत महत्वपूर्ण है और यही आयुर्वेदिक उपचार करते हैं। तो निश्चित रूप से कितनी भी पुराना खर्राटे हो आपका ठीक हो जाएंगे।